हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ कैंडी वेपोराइजर एंड स्टीमर का रिव्यू एंड डेमो। तो फ्रेंड्स, जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा आगे आने वाले वीडियोस के लिए। ये जो वेपोराइजर है वो सर्दी, जुकाम या साइनस में बहुत ही काम आने वाली चीज़ है और आप इसे फेशियल के टाइम फेस स्टीम के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और कोविड के सिचुएशन में सभी डॉक्टर्स कहते हैं कि दिन में एक बार स्टीम लेना अच्छा होता है। ये ऐसा एक प्रोडक्ट है जिसका इस्तेमाल अनेक है। तो चलिए मैं आप लोगों को दिखाती हूँ कि इसके साथ क्या क्या एक्सेसरीज आता है। इसमें आता है ऐसा एक पानी का जग, इसमें पानी भरना पड़ता है और ऊपर से इसे लगाना पड़ता है। इसके अंदर जो पानी गर्म होने का मशीन है वो इसके अंदर है। और ऐसा फेस स्टीम करने के लिए ये आता है और ऐसा एक नेजल स्टीमर आता है। और ये छोटो सा कैप के साथ आप किसी भी चीज़ को डायरेक्ट स्टीम कर सकते हो और आप बालों को भी इसे स्टीम कर सकते हो। मैंने इस जग में पानी भर लिया और हमेशा इस बात का ख्याल रखना कि नॉर्मल टैप वाटर ही इसमें डालें, ना कि फिल्टर का पानी। और पानी पूरा एकदम ऊपर तक नहीं आना चाहिए, थोड़ा नीचे रहना चाहिए। और उसके बाद इसे मैं यहाँ पे प्लेस कर दूंगी एंड ये वायर को आप आपकी स्विच बोर्ड में लगा दीजिए। और इसके बाद अगर आप फेस स्टीमर इस्तेमाल करना चाहते हैं तो इसे इस तरह से प्लेस कर दीजिए। अगर नेजल स्टीमर इस्तेमाल करना चाहते हैं तो इसे, और अगर आप बालों को स्टीम करना चाहते हैं तो इसे यहाँ पे ऐसे प्लेस कर दीजिए। तो फिलहाल मैं आप लोगों को फेस स्टीमर यूज़ करके ही दिखाती हूँ। और इसका वायर भी अच्छा खासा लंबा है और इसका जो प्लग है वो 2 पिन प्लग है। तो अभी मैं इसको स्विच बोर्ड पे लगा के आप लोगों को दिखाती हूँ ऑन करके। ये देखिए आप लोग, 2-3 मिनट में कितने अच्छे तरीके से स्टीम आना चालू हो गया है। स्टीम आने के बाद आप अपने मुंह को इसके ऊपर इस तरह से देके अच्छे से स्टीम ले सकते हैं। और अगर आप आपकी नोज़ में ओनली स्टीम देना चाहते हैं, पूरा फेस पे नहीं, तो इसका इस्तेमाल कीजिएगा और ऐसे आपकी नोज़ के आगे इसे रख दीजिएगा। और अगर आप हेयर स्पा के टाइम में हेयर स्टीम करना चाहते हो तो इस छोटा सा कैप का इस्तेमाल कीजिएगा। इससे थोड़ा थोड़ा करके डायरेक्ट आपको स्टीम मिलेगा। तो चलिए मैं दिखाती हूँ कैसे करते हैं। बिना झंझट के अब घर पे ही आपके बालों को खुद ही स्टीम कर सकते हो ऐसे। ये मल्टीपर्पज़ स्टीमर मेरी तो बहुत ज़्यादा काम आता है। इससे 2 से 3 मिनट में पानी गर्म हो जाता है और आपको गैस जलाओ, पानी गर्म करो, फिर उसमें उबाल आएगा, स्टीम बनेगा। इतना ज़्यादा इंतज़ार करने का कोई भी ज़रूरत नहीं। 2 से 3 मिनट में आपका स्टीम बिना झंझट के हो जाता है। इस स्टीमर से मैं फुल्ली सेटिस्फाइड हूँ। ये इसके दाम के अनुसार बहुत ही ज़्यादा अच्छा काम करता है और इसे आप अमेज़न से भी खरीद सकते हो या किसी भी फार्मेसी पे भी आपको मिल जाएगा 2 से 250 रुपये के अंदर। तो अगर आपको मेरे वीडियो अच्छा लगा हो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिएगा और सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मेरी वीडियो देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद।